हेलो मिस मीना। मीना जी, मैंने आज आपके लिए बड़े प्यार से एक शायरी स्टेटस बनाया हूँ। तो चलिए मीना जी, देर न करते हुए शायरी को स्टार्ट करता हूँ। खुदा खुदा से भी पहले तेरा नाम लिया है मैंने, क्या पता कितना तुझे याद किया है मैंने। कि खुदा से भी पहले तेरा नाम लिया है मैंने, क्या पता तुझे कितना याद किया है मैंने। काश तू सुन सके धड़कन मेरी, कि काश तू सुन सके धड़कन मेरी। हर सांस को तेरे नाम से जिया है मैंने, कि हर सांस को तेरे नाम से जिया है मैंने।